हेलो एंड वेलकम टू दिस क्लास। आज के क्लास में हम लोग करेंगे ब्लेंडर में स्मूथ ऑप्शन। ओके, सो यहाँ पे हम लोग ब्लेंडर में जाते हैं। आई क्रिएट ए न्यू फाइल न्यू जनरल डोंट सेव। मैंने एक नया फाइल बना दिया। ओके, सो मैं इसका शॉर्टकट ऑन कर लेता हूँ, शॉर्टकट्स। ओके, प्रेस एन। ओके, सो अभी हम लोग क्या करेंगे, स्मूथ में देखिए बाय डिफ़ॉल्ट ये ऑब्जेक्ट बना हुआ है। प्रेस टैब, प्रेस ए, फेस मोड में जाइए, प्रेस ए, राइट क्लिक, सब डिवाइड। यहाँ सॉरी, सब डिवाइड में आइए, इसको 5 या 6 कर दीजिए। ओके, आई मेक इट 5, देन प्रेस, देन आई गो टू मैश स्मूथ। ये देखिए यहाँ पे मैं स्मूथ ऑप्शन में आता हूँ एंड जस्ट क्लिक एंड ड्रैग दिस पॉइंट। इसको ऐसे अंदर की तरफ ले सकते हैं या ऐसे बाहर की तरफ ले सकते हैं, ऐसे। सो दिस इज द काइंड ऑफ डिज़ाइन, आप जैसे चाहते हैं वैसे कर सकते हैं। यू कैन गो टू स्मूथिंग, यू कैन आइदर क्रिएट इट लाइक दिस और क्रिएट इट लाइक दिस। ओके, सो इससे क्या होगा, रिपीट यहाँ पे 1 है, 2, 3, जितना रिपीट करेंगे वो उतना ज़्यादा स्मूथ होता जाएगा। तो जब हम मॉडलिंग करते हैं तो क्या होता है, फेसेस थोड़ा रफ हो जाते हैं। तो जब हम इसको सिलेक्ट करके स्मूथ कर लेंगे तो देखिए यू विल गेट ए परफेक्ट राउंडेड, मान लीजिए कोई सोफ़ा का कुशन बना रहे हैं तो सीधा कॉर्नर रहेगा तो क्या अच्छा लगेगा। फिर एक एक वर्टेक्स सिलेक्ट करके स्मूथ करेंगे तो कितना टाइम लगेगा, बहुत टाइम लगेगा। लेकिन विद द हेल्प ऑफ दिस ऑप्शन आप बहुत आसानी से इसको स्मूथ कर दे पाते हैं। ओके, सो दिस इज अबाउट योर स्मूथ ऑप्शन। कीबोर्ड में टैब प्रेस कर दीजिए, ये स्मूथ ऐसे हो गया। अभी आप इसको सिलेक्ट करके ऑब्जेक्ट मोड में जैसे हम लोग करते थे शेड स्मूथ, तो आपको ये पूरा स्मूथ दिखाई देगा। सो होप यू आर क्लियर विद दिस ऑप्शन स्मूथ। थैंक यू।